अरे कम से कम 1.5-2 लाख रुपए का होगा। ये भी ले लीजिए भैया, ये भी ले लीजिए। अरे आज तो हम माला माल हो गए, पूरे 2-3 महीने का जुगाड़ हो गया। अरे कमाल है, ये लड़की हमें खुद इतना सारे धन और पैसे देकर चली गई। मुझे तो ये लड़की पक्का पागल लग रही है। अरे भैया ये पागल नहीं है, ये दिख नहीं रहा है इसका उतरा हुआ चेहरा, ये कोई बड़ी मुसीबत में है, वरना कौन हमें खुद ब खुद इतने सारे पैसे देके जाता है। हाँ ये बात तो सही है तेरी। चल इसका पीछा करते हैं, देखते हैं ये कहाँ जाती है। चलो। अरे भैया वो देखो गाड़ी के नीचे आएगी। अरे भैया मुझे बताइए, मुझे मर जाने दीजिए भैया, मैं मरना चाहती हूँ, मैं छोड़ दीजिए, मुझे मर जाने दीजिए। अरे बताओ सही, क्यों मरना चाहती हो तुम? अरे भैया मेरे पति और मेरी